हरे ओम स्वस्ति न इंद्रो दोस्तों धनलक्ष्मी सट्टा के अंदर आप सभी भाइयों का स्वागत है। दोस्तों आज तारीख हो चुकी है 7 अप्रैल 2020। तो मेरे प्यारे भाइयों 7 अप्रैल 2020 का सुपर सट्टा आप सभी भाइयों के सामने धनलक्ष्मी सट्टे के अंदर देखे जाएंगे। तो भाइयों वीडियो को शुरू से अंत तक देखना, वीडियो को काट कर मत देखना। और भाइयों जिस भाई ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और शेयर कर दो दोस्तों। तो भाइयों चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद में एक छोटा सा बेल आइकन आएगा, उसको ज़रूर दबाएं। तो भाइयों हमारी लेटेस्ट वीडियो की अपडेटेशन लेने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद में नोटिफिकेशन बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। तो भाइयों धनलक्ष्मी सट्टा 12 जोड़ी में आप सभी भाइयों को गेम देकर जाता हूँ दोस्तों, डेली के डेली। और भाइयों 5 दिन से कंटिन्यू अपना गेम ब्लास्ट हो रहा था, लेकिन कल अपना गेम कट गया भाइयों। तो भाइयों कल का गेम किस तरीके से कटा वो भी आपको मैं आने वाली वीडियो में दिखाऊंगा। लेकिन दोस्तों गुजारिश इतनी है कि वीडियो को दोस्तों शुरू से अंत तक देखना, वीडियो को काट कर मत देखना। और जो भाई एडवांस दे के थक चुके हैं ना दोस्तों, वो भाई इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि दोस्तों धनलक्ष्मी सट्टा आप सभी भाइयों का बिना एडवांस के लॉस कवर कराएगा, बिना एडवांस के। तो मेरे प्यारे भाइयों आज का गेम देने से पहले हम इस वीडियो में आपको बताएंगे अपना कल का गेम और आज का गेम। लेकिन उससे पहले जितने भी मेरे प्यारे भाई आज मेरी इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं भाइयों, वो भाई चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और शेयर कर दो दोस्तों दबा के। क्योंकि दोस्तों धनलक्ष्मी सट्टा सभी भाइयों का बिना एडवांस के लॉस कवर कराएगा गारंटी के साथ। तो भाइयों फरीदाबाद, गाजियाबाद, गली और दिसावर, इन चारों लोकेशन की आप सभी भाइयों को ऑल गेम में 12 जोड़ियाँ इस वीडियो में डेली देकर जाता हूँ। और भाइयों इस वीडियो में से कंटिन्यू 5 दिन से गेम ब्लास्ट हो रहा है दोस्तों। आज हमारा गेम कल यानी कि फेल रहा। कोई बात नहीं दोस्तों, सट्टा है, फेल भी होता है, पास भी होता है। जो भाई लॉस को खाने का दम रखते हैं भाई वो भाई ही सट्टा खेलें, जो भाई लॉस से डरते हैं वो भाई सट्टा ना खेलें दोस्तों गेम आज का भी हमारा 100% पास होकर जाएगा गारंटी के साथ। तो भाइयों धनलक्ष्मी सट्टा, तो धनलक्ष्मी की कृपा से आप सभी भाइयों की जिंदगी में दोस्तों आज धन की वर्षा होगी गारंटी के साथ भाइयों। तो दोस्तों चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और शेयर कर दो। तो भाइयों आज का 12 जोड़ी का गेम देने से पहले हम बात करेंगे दोस्तों अपने कल के गेम की। तो भाइयों ये था हमारा कल 12 जोड़ी धनलक्ष्मी सट्टा के अंदर 12 जोड़ी का गेम। इसमें दोस्तों आप देख सकते हैं किस तरीके से हमारा गेम कट कर गया है दोस्तों। सत्ते का हरफ दिया था, सत्ते का हरफ हमारा 2 लोकेशन में ब्लास्ट रहा भाई। ठीक है दोस्तों, जोड़े हमारे दोनों कट गए, कोई बात नहीं दोस्तों, ठीक है दोस्तों। ऐसा कुछ नहीं है कि आप सभी भाइयों को कुछ और दिखाऊंगा, दिया कुछ और है कल की वीडियो में और आज आपको कुछ और दिखाऊंगा, नहीं दोस्तों ऐसा नहीं है दोस्तों। जो आपको दिखाऊंगा बिल्कुल रियल दिखाऊंगा, कोई भी फ्रॉड या गलत बात आपको इस वीडियो के अंदर नहीं दिखाऊंगा दोस्तों। क्योंकि धनलक्ष्मी सट्टा एकमात्र ऐसा चैनल है दोस्तों जो किसी का भी दोस्तों गेम चोरी नहीं करता। गेम अगर फेल है तो पास नहीं बताता, गेम अगर फेल है तो फेल ही बताऊंगा दोस्तों, गेम अगर पास है तो पास बताऊंगा। ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों कि गेम फेल हुआ तो हमने आपको बता दिया कि दोस्तों हमारा कमेंट में या हमारा गेम वहाँ पर पास हुआ। हमारा गेम अगर फेल है तो फेल है। बाकी दोस्तों इतना कह सकते हैं कि आप देख सकते हैं किस तरीके से हमारा गेम 1 या 2 नंबर ऊपर नीचे होकर कट गया दोस्तों। 76 दी थी 77 मार गया, 20 दी थी दोस्तों 0-2 मार गया, 20 की पलट। तो भाइयों ये तो देखो सट्टा है, इसमें कुछ भी हो सकता है। तो भाइयों कल के गेम में हमारा एक हरफ 2 लोकेशन में भाइयों हमारा ब्लास्ट रहा। तो भाइयों कल की तरह आज भी धनलक्ष्मी सट्टा के अंदर गेम आज भी 100% ब्लास्ट होगा दोस्तों गारंटी के साथ। तो चलिए दोस्तों बिना देर किए हम बात करते हैं आज 7 अप्रैल 2020 के लीग सट्टे की तरफ। तो दोस्तों तारीख हो चुकी है आज 7 अप्रैल 2020। तो धनलक्ष्मी सट्टा के अंदर आप सभी भाइयों को मैं डेली की डेली 12 जोड़ियां देकर जाता हूं। तो भाइयों आज की 12 जोड़ियां क्या क्या रहेंगी वो आपको मैं दे देता हूं। तो दोस्तों आज हमारी 12 जोड़ियों में सिंगल जोड़ियों में रहेगी दोस्तों हमारी आज 86, 18, 98 और दोस्तों 39। ये दोस्तों आज हमारी सिंगल जोड़ियां हैं। तो मेन जोड़ियों में दोस्तों जो रहेगी आज हमारी रहेगी 62, 76,
19 और 64। ये भाइयों आज हमारी मेन जोड़ियां हैं। और भाइयों सपोर्ट जोड़ियां जो रहेंगी आज की हमारी, वो रहेंगी हमारी आज की दोस्तों 83, 90, 60 और 45। ठीक है भाइयों, तो जोड़ियां आप सभी भाइयों के सामने हैं। और हरफ आज का हमारा रहेगा 6 और 8 अंदर बाहर की तरफ दोस्तों। ठीक है भाइयों, तो आज की सॉलिड गेम आप सभी भाइयों को मैंने दे दी है। तो भाइयों सुपर जोड़े डेली आपको 2 देकर जाता हूँ, आज भी दूंगा दोस्तों, क्योंकि दोस्तों जोड़े का जोर ज़्यादा बन रहा है दोस्तों आज। तो जोड़ों में दोस्तों 66, 99 और एक दोस्तों हमारी, इसमें ले लो आप 55। ठीक है भाइयों, आज की सुपर गेम आप सभी भाइयों के सामने मैंने दे दी है। तो दोस्तों आपसे गुजारिश इतनी है कि चैनल को दबा के आज सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो दोस्तों दबा के। आज दोस्तों गेम आज का आप सभी भाइयों को मैंने ऐसा दिया है कि गेम 101% दोस्तों फेल नहीं होगा किसी भी कीमत पे। किसी सट्टे वाले के बाप में दम नहीं है दोस्तों जो आज हमारा ये सट्टा काट जाए दोस्तों। आज गेम 100% लाइव हो जाएगा गारंटी के साथ। तो भाइयों वीडियो को शुरू से अंत तक देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो भाइयों गेम आप सभी भाइयों को दे दिया है मैंने। तो एक नए सॉलिड गेम के साथ फिर मिलते हैं भाइयों, तब तक के लिए सभी भाइयों को नमस्कार।